हेलो फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल। मैं सार्थक शुक्ला आप सभी का स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल स्टडी विद शिप्रा तिरे पर। दोस्तों, थोड़े दिन पहले बैंक नोट प्रेस देवास की एग्ज़ाम हुई थी। बैंक नोट प्रेस देवास मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। दोस्तों, इसकी एग्ज़ाम जो हुई थी वो थी कंप्यूटर बेस्ड स्टेनो एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ सेक्रेटरियल असिस्टेंट एंड जूनियर ऑफिस असिस्टेंट। और इसकी एग्ज़ाम डेट थी दोस्तों 27 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर 2021। तो दोस्तों, इसका जो रिज़ल्ट है वो आ चुका है। इसमें प्री एग्ज़ाम हुई थी दोस्तों, जिसमें टाइपिंग टेस्ट हुआ था। दोस्तों, जब आप देवास बैंक नोट प्रेस की वेबसाइट पे जाएंगे तो आपके सामने एक लिंक प्रोवाइड की जाएगी, जिसमें रिजल्ट के तौर पर आपको ये पीडीएफ दिया जाएगा। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसमें दोस्तों दोनों तरह की लिस्ट दी हुई है। एक तो क्वालिफाइड स्टूडेंट्स और दूसरी जो डिसक्वालीफाई हो चुके हैं उनकी। तो दोस्त, कैसे पता करें आप कि इस एग्ज़ाम में आप क्वालिफाई हैं या डिसक्वालीफाई हैं? तो दोस्तों, ये एक पीडीएफ है। पीडीएफ पे जब भी आपको कोई चीज़ सर्च करनी होती है तो आपको दबाना पड़ेगा कंट्रोल प्लस एफ। कंट्रोल की प्लस एफ की एक साथ प्रेस करनी होगी दोस्तों, कंट्रोल प्लस एफ। जैसे ही आप कंट्रोल प्लस एफ की प्रेस करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे फाइंड डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आप अपना नाम से भी सर्च कर सकते हैं, रोल नंबर से भी सर्च कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन नंबर से भी सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर डालेंगे दोस्तों तो आपके सामने जहाँ पर भी आपका नाम होगा वहाँ ये चीज़ ओपन हो जाएगी। दोस्तों, यहाँ पर सभी के नाम होंगे, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आपका नाम आ भी जाए, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे श्वेता त्रिपाठी का नाम आ रहा है, तो दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपके जो पेज है, ये वाला जो पेज है आपका, इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है? लिस्ट ऑफ क्वालिफाइड कैंडिडेट्स। दोस्तों, नीचे आप जब इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर कहीं जगह डिसक्वालीफाइड कैंडिडेट्स के भी नाम हैं। तो आप ज़रा ध्यान से देखिएगा, जैसे कि यहाँ पे ललित कुमार, श्वेता त्रिपाठी, प्रशांत कुमार, निधि गौर, ये जैसे नाम आ रहे हैं। तो दोस्तों, ये सब लिस्ट ऑफ क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के नाम हैं। ठीक है दोस्तों, इसका पीडीएफ मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, आगे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल।